ठीक है। तो ये जाएगी वुलन कैप और बहुत बढ़िया, अंदर पूरा फ्लीज है, बिल्कुल ठंड नहीं लगेगी। मसूरी में होने वाला स्नोफॉल 25 दिसंबर के आसपास होता है। जो लोग मसूरी की तैयारी कर रहे हैं जाने के लिए स्नोफॉल में, उनको एक एक तो कैप ये मस्ट बाय है। ठीक है, फ्लेक्सिबल कैप है, पैक लगा के आप लोग रखते। कलर चार्ट केवल 2 है भाई, बाकी सारे खत्म हो गए। ठीक है, बड़ी क्यूट लग रही है क्यूट लग रही हूँ मैं? अच्छा चलो, थैंक यू सो मच। वुलन कैप है, सॉफ्ट है, बहुत बढ़िया। आपके गला बुला कान कुन